अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू आर्टी शेफ स्पाइस। आज हम बनाएंगे पराठा चिकन रैप। तो चिकन को ये मैंने बोनलेस चिकन ले लिए थाई का। तो अब करते हैं इसको मैरिनेट। ये आधा चम्मच मैं नमक डाल रही हूँ, आधा चम्मच सुरख मिर्चों का पाउडर, आधा चम्मच हल्दी और आधे लेमन का जूस। अभी इसको मिक्स कर दूंगी मैं अच्छी तरह। चिकन को मैंने अच्छी तरह मैरिनेट कर ली है। तो अब मैं इसको फ्रिज में रख दूंगी तकरीबन 1 घंटे के लिए। ये चिकन में डालने के लिए मसाले हैं: हाफ टी स्पून ज़ीरा, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, 1 टीस्पून नमक, 1 टीस्पून सुरख मिर्चें, हाफ टी स्पून धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून काली मिर्च। ये हाफ लेमन है, एक मीडियम साइज़ की प्याज है बारीक कटी हुई ऑमलेट की तरह, अदरक लहसुन और हरी मिर्चों का पेस्ट है 2 चम्मच। ये रैप ड्रेसिंग के लिए सैलेड है, प्याज और ये लेटस है, एक टमाटर है। ये पैन हमने रख ली है, तो पैन के अब मैं इसमें शामिल कर दूंगी बटर। जो मैरिनेट करके मैंने चिकन रखा हुआ था 1 घंटे के लिए फ्रिज में, इसको अब चिकन को हम अच्छी तरह मिक्स करेंगे। तब तक पकाना है जब तक ये पानी खुश्क ना हो जाए। अब मैं इसमें अदरक लहसुन और हरी मिर्चों का पेस्ट शामिल करूँगी। और साथ ही ये प्याज शामिल करूँगी। अब सारी चीज़ों को अच्छी तरह मिक्स करूँगी। और ऊपर ये सारे ड्राई मसाले शामिल करूँगी। चिकन को हमने अच्छी तरह कुक कर ली है, तो अब बाइंड कर लेंगे। अब हम पराठे तैयार करेंगे। रोटी को बेलेंगे पहले। पेड़े को हमने बना लिया है, तो अब बेल के रोटी बनाएंगे। रोटी को हमने बना लिया, तो अब तवे पे डालेंगे और इसी तरह हम 4 पराठे तैयार कर लेंगे। ये एक अंडा है, इसको फेंट दूंगी मैं, पराठे के ऊपर लगा देंगे। आधा अंडा मैंने निकाल लिए, आधा रख लीजिए।
फ्लिप करेंगे। पराठा हमारा तैयार हो गया, तो अब हम इसको उतार लेंगे। इसी तरह हम 4 पराठे तैयार कर लेंगे। अब हम रैप बनाना शुरू करते हैं। इसी तरह हम सारे रैप तैयार कर लेंगे। ऊपर ये टूथपिक लगा दूंगी ताकि हमारे रैप खुल ना जाए। ये हमारे पराठा चिकन रैप बन के तैयार हो गए हैं। ये नाश्ते में बहुत अच्छे लगते हैं। तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।